सलाम चौधरी सैयद मदर करनाना चौधरी फैसल परवेज हट्टी शेरे गुजरात चौधरी जायद मदर करनाना आए जवाना शराफत सती चौधरी मुबशर में राणा आया करनाना जी आया तेजाद मुखियाना भाई वेलकम हो गया शराफत सती सैयद अलवानी वाह बटी वाह आए बटी तेरिया बदमाशियां आ जा शाबाश खिंची शाबाश चौधरी सैयद मदर करनाना और मलिक तैयब खिंची लाया नहीं जा सकता जी सर्वे चौधरी बिलाल अहमद बड़ेज अली सेंटर पर ला दियो शिला मंडी भाग हाय ओ खिंची शुक्रिया चौधरी सैयद खान भट्टी साहब मियां बकाता सभा शादी साहब बड़ी मेहरबानी हाजी में हाथ सर सलाम गाते रही सब आ गया हाय लूना हाय राशिद भाई अगर आवाज सुन रहे हो मेहरबानी करो मेरे गाली साइड दे आओ भी दे बहुत अच्छे फरमान शादी मेहरबानी मियां अरशद गट्टू साहब समा सलाम मेरा शहजादा वीर आ गया जी सारे टिंकू मेरे नाल भी हो गया वेलकम हो गया जी मियां मुनव्वर हुसैन बड़ी साहब वालेकुम सलाम सुखी की पहला मुकाबला चौधरी हुसैन अली गोंदल जी थोड़ा जिन्ना लेट हो गया सी वो नहीं पहुंचा स्पेशली वेलकम हो गया जनाब को चौधरी नौ फलूना नंबरदार रईस साहब रेखड़ी जिला खरलवा मुकाबला सरदार अख्तर खान बलोच चौधरी कमालुद्दीन गुजर जिंदगी दराज करेगी भाई बासत का मैच वॉलीबॉल की दुनिया पे चेक करो लाइव चलिया होगा वो जाटला चौधरी फैसल परवेज भट्टी शाह जी वेले टाइम नहीं भट्टी आखते शायद जिला मंडी बाल्दी चौधरी फैसल परवेज भट्टी आओ जी चेक करियो चौधरी नंबरदार पीर सैयद मोहम्मद शाह जी विकास मोंग भाई आई है बिग फैन ऑफ गोंदल दा भी हो गया जी चौधरी कमालुद्दीन गुजर का मुकाबला चौधरी नवीद अहमद बड़ेज भजन पे चेक करो मुस्लिम आई है खरल जी जिन्ना भी दाने से वालेकुम सलाम भाई अलिया सेंटर पर जनाब गाना नहीं कराना यार सरदार मियां सिद्धू नवाज भट्टी नंबरदार से रईस साहब जलालपुर भट्टियां रऊफ खान लोड़ा नंबरदार से जिन्हें आज की तारीख किसी बंदे ने अजे तक नहीं भेजे मास्टर अली हमजा बनाए जी आज नींदर हो गई है पूरी मालिक मोदी खान खोखर से जी कल ना चौधरी तल्ला की तरफ जनाब प्रोग्राम है जिन्होंने आख्या मैं दा पता लग कल वाला मैच जो कैंसिल हो गया साडा चौधरी सैयद मदर करनाना जी बिल्कुल जी फेसबुक वाले ने सानू कोई हफ्ता की हो गया ऑनलाइन बुकारी बनाया पर कोई बंदा खराब नहीं पा रहा
चौधरी सैद मदद करना कितने गए ने बाहर आने आने वाले हर मेहमान की सत मुकद्दस शरीफा बड़ी असर कोई शुक्रिया आया लंबड़दारा शाबाश जबरदस्त पीर सैयद मुहम्मद शाह बिस्मिल्लाह जी मोहतरम मलिक साबिर साहब आफ्ताबाद सिला चरियोट और शादीदा करे बड़ी मेहरबानी स्क्रीन पे अली शाह जी वालेकुम सलाम काशान भट्ट साहब वालेकुम सलाम जनाब वेलकम हो गया तनवीर राव वालेकुम सलाम आतिफ जट साहब वेलकम अहमद चदड़ भाई वालेकुम सलाम स्पेशली वेलकम वो भाई मैच कौन जीत रहा है भाईजान मैच फिलहाल कोई पता नहीं जिस टाइम को जीतेगा तो पता लगेगा मैच बहुत स्लो चल रहा है जफर इकबाल स्पेन तो मैच देख रहे हैं जी जफर इकबाल बाबर स्पोर्ट्स पेज दी एडवन बाबर चौधरी नंबरदार शुक्रिया जनाब चौधरी हुसैन असर के कुवाना साहब पेरिस फ्रांस चौधरी इट ते बैठे सी ना हम चली लाई हुए शेख सादात जिला चरियोट सरपरवेज भट्टी मुजम्मल भट्टी वेलकम हो गया जी चौधरी फादली बुबक से कुर्बानी सरदारनी और सुल्तान नवाज भट्टी नंबरदार साहब रईस साहब जलालपुर भट्टियां चौधरी को रेस असर चढ़ाए जमाली साहब ओ शाह जी कोई टेंशन कोशिश करो 2 फैक्टर सिक्योरिटी ला के रखो जी मेहरबानी जनाब चौधरी जैद मदर करनाना पीर सैयद मुहम्मद शाह जी मेहरबानी जनाब चौधरी उमर बसवाल मछियाना चेयरमैन यूनियन काउंसिल मछियाना जिला गुजरात हाल दुबई हुक्म जनाब चौधरी फाद बुबक से आज अमरी अल्लाह सही मेल कर आया दे हुक्म सलामत कर लई अखी रख के तोड़े कदमां विच कोई खत्म दावत कर लई रखे मार तो दिल ते उजड़े घर नो खुशियां दी दावत कर लई जट जग जनाब दे चेहरे दी मैं डर तिलावत कर लई बुबक से बड़ी मेहरबानी बराबर तो नहीं छड़ते फिर बाबरा साहब नंबरदार कोई गेम में 40 पॉइंट जी चौधरी फैसल परवेज हट्टी मास्टर अली हमजा